और अब सुनिए समकालीन कविता के एक और सुपरिचित हस्ताक्षर अनुराग अनंत की कविता। उनकी कविता का शीर्षक है नदी पर कविता लिखने के लिए। नदी पर कविता लिखने के लिए कवि को नाव होना होता है, आग पर लिखने के लिए राख। नदी पर कविता लिखने के लिए कवि को नाव होना पड़ता है, आग पर लिखने के लिए राख। पानी पर पानी बनकर ही लिखा जा सकता है। धरती पर लिखने के लिए बीज बनना जरूरी है। पानी पर पानी बनकर ही लिखा जा सकता है। धरती पर लिखने के लिए बीज बनना जरूरी है। आकाश पर कविता लिखने के लिए जो पक्षी बने उनके पंख जल गए। आकाश पर कविता लिखने के लिए जो पक्षी बने उनके पंख जल गए। जो तितली बने वो असफल रहे। जो हवा बने उनकी कविता कभी खत्म ही नहीं हुई। आकाश पर कविता लिखने के लिए एक स्त्री की स्वप्निल आंख होना होता है। पानी पर पानी बनकर ही लिखा जा सकता है। धरती पर लिखने के लिए बीज बनना जरूरी है। आकाश पर कविता लिखने के लिए जो पक्षी बने उनके पंख जल गए। जो तितली बने वो असफल रहे। जो हवा बने उनकी कविता कभी खत्म नहीं हुई। आकाश पर कविता लिखने के लिए एक स्त्री की स्वप्निल आंख होना होता है। मृत्यु पर लिखने के लिए मरना जरूरी नहीं। यह बात कई बार मरने के बाद समझ आती है। मृत्यु पर लिखने के लिए मरना जरूरी नहीं, यह बात कई बार मरने के बाद समझ आती है। जीवन पर कविता लिखी ही नहीं जा सकती। जीवन बीत जाता है, यह बात समझने में। मृत्यु पर लिखने के लिए मरना जरूरी नहीं, यह बात कई बार मरने के बाद समझ आती है। जीवन पर कविता लिखी ही नहीं जा सकती। जीवन बीत जाता है, यह बात समझने में। प्रेम पर कविता लिखना व्यर्थ है। प्रेम सब कुछ है। प्रेम पर कविता लिखना व्यर्थ है। प्रेम सब कुछ है। ईश्वर भी, सत्य भी, तीर भी और हृदय भी। मैल भी, साबुन का झाग भी, आत्मा भी, देह पर दाग भी। खुद पर कविता लिखते हुए अतीत में डूब जाता है कवि। अतीत पर कविता लिखते हुए टूट जाता है कवि। भविष्य पर कविता लिखना कवि के प्राण भी ले सकता है। भविष्य पर कविता लिखना कवि के प्राण भी ले सकता है। मृत्यु पर लिखने के लिए मरना जरूरी नहीं, ये बात कई बार मरने के बाद समझ आती है। जीवन पर कविता लिखी ही नहीं जा सकती। जीवन बीत जाता है, ये बात समझने में। प्रेम पर कविता लिखना व्यर्थ है। प्रेम सब कुछ है। ईश्वर भी, सत्य भी, तीर भी, हृदय भी, मैल भी, साबुन का झाग भी, आत्मा भी, देह पर दाग भी। खुद पर कविता लिखते हुए अतीत में डूब जाता है कवि। अतीत पर कविता लिखते हुए टूट जाता है कवि। भविष्य पर कविता लिखना कवि के प्राण भी ले सकता है। वर्तमान पर कविता लिखना कवि को पागल कर सकता है। प्रेमिकाओं पर कविता लिखते हुए महकता है कवि। प्रेमिकाओं पर कविता लिखते हुए महकता है कवि। कभी जलती हुई लाश सा, कभी चंदन की लकड़ी सा।
कभी किसी आदिम स्वप्न के जलने के भी गंध आती है। प्रेमिकाओं पर कविता लिखते हुए महकता है कभी कभी जलती हुई लाश सा, कभी चंदन की लकड़ी सा, कभी किसी आदिम स्वप्न के जलने की भी गंध आती है। पिता पर लिखना किसी बूढ़े पर्वत के बगल शांति से बैठ जाना है। पिता पर लिखना किसी बूढ़े पर्वत के बगल शांति से बैठ जाना है। मां पर लिखना सूर्य पर लिखना है। मुझसे पहले मेरा पूर्वज कवि ऐसा ही कुछ कह गया है। पिता पर लिखना किसी बूढ़े पर्वत के बगल शांति से बैठ जाना है। मां पर लिखना सूर्य पर लिखना है। मुझसे पहले मेरा पूर्वज कवि ऐसा ही कुछ कह गया है। कविता पर कविता लिखना सरयू में राम की तरह डूब जाना है। कविता पर कविता लिखना सरयू में राम की तरह डूब जाना है। और मौन पर कविता लिखना कविता में हृदय कहना है। मौन पर कविता लिखना कविता में हृदय कहना है। कवि एक कविता के लिए न जाने क्या क्या बनता है। कवि एक कविता के लिए न जाने क्या क्या बनता है। कविता कवि को कविता बनाकर छोड़ती है। कविता कवि को कविता बनाकर छोड़ती है।